આજે સોળ સપ્ટેમ્બર બે હજાર ચોવીસના રોજ ઇસ્લામ ધર્મના મહાન પૈગમ્બર સમગ્ર વિશ્વના શાંતિદૂત એવા મોહમ્મદ પૈગમ્બર સાહેબના જન્મદિવસ ઈદ એ મિલાદના તહેવારનો પ્રસંગ સમગ્ર ભારત સહિત સમગ્ર વિશ્વમાં ખૂબ જ ધામધૂમથી ઉજવાયો જેમાં મિલાદ શરીફ સલાતો સલામ પડી અને જુલુસ કાઢી ઉજવણી કરવામાં આવેલ તે જ રીતે ગુજરાતના સુરત શહેરમાં સૈયદપુરા લાલકીટ વિસ્તારમાં પણ કોમી એકતા ભાઈચારા સાથે પોલીસની ગાઈડલાઇન પ્રમાણે જુલુસ કાઢવામાં આવેલ અને નિયા પણ વહેંચવામાં આવેલ જેમાં સુરત સિટી મેયર શ્રી દક્ષેશભાઈ માવાણી સુરત સિટી પોલીસ કમિશનર શ્રી અનુપમ ગેહલોત સર આઈપીએસ સ્વામી અમરીશાનંદ મહારાજ મોહસિનભાઈ મિરઝા હાજી અહેમદ તુંબી મનોજભાઈ પટેલ કિશોરભાઈ ડોડિયા આ પ્રસંગે હિન્દુ મુસ્લિમ ધર્મના આગેવાનો અને આ વિસ્તારના લોકો ખૂબ જ મોટી સંખ્યામાં જોડાયા હતા રિપોર્ટિંગ બાય ઈરફાન મનસુરી તમે જોઈ રહ્યા છો સોમવાર ટાઈમ ન્યૂઝ ઇરફાન મંસૂરી સાથે સુરત અને બધા લોકો અપના મળીને જો સુખ શાંતિ વિસ્તારમાં શહેરમાં રાખીને અમારો સુરત જો તમામ ચીજોમાં નંબર વન આવે છે ચાહે સ્વચ્છતા હોય ચાહે અમારા એર ક્વોલિટીમાં સ્વચ્છતા માટે જો કામ કરવામાં આવી રહી કામગીરી અને શાંતિમાં અને ફિટનેસમાં તમામ એક રહેશે એવા સંદેશો સાથે આજે બધા લોકો અમે લોકો

ત્યારે આવનાર સમયમાં ફરી એકવાર આપણે પૈગંબર સાહેબનો જન્મદિવસ જન્મ દિવસ છે એને તો શાંતિનો સંદેશો આપને આપ્યો છે એના સંદેશાને આગળ લઈને આવનાર સમયમાં આપણે બધા સંકલ્પ લઈએ કે આપણા સુરત પર કોઈ પણ અનિચ્છા બનાવ નહીં બને તે આપણા સૌની જવાબદારી છે ફરી એકવાર પેગમ્બર સાહેબના જન્મદિવસની હૃદયપૂર્ણની તમામ મુસ્લિમ બિરાદરોને શુભકામના પાડું છું આજે આ સમય સમયે સિંહ કદીરભાઈ મોહસીનભાઈ તમા કહેવાય મનોજભાઈ અમે ફરી એકવાર આ જગ્યા પર જ્યાં બનાવ બન્યો ત્યાં ફરી એક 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 થઈ ને દેશને સંતોષ આપી રહ્યા છે અસ્તુ ભારતને લીધે मानो नाम मोहसिन मिर्जा से आज यहाँ पे ईदे का जो जुलूस जा रहा है पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आठ तारीख को एक घटना बनी थी बहुत दुखद घटना थी उसको हमने शब्द वकड़ शब्द ने उनको ऐसा बोला है कि जो दोषी है उनको शक्त से सजा मिलनी चाहिए और निर्दोष को अपने जो निर्दोष है उस पर थोड़ा रहम करे और आज जो यहाँ पे हिंदू मुस्लिम एकता का प्रोग्राम था हमारे मनोज भाई है हेमंत भाई है हमारे मेयर श्री हमारे कमिश्नर श्री अमृतसर माम महाराज साहेब वीर जाद साहब यहाँ पे सब उपस्थित थे और एक कौमी एकता का मैसेज जाए उस प्रोग्राम को हमने सबसे सफल बनाया है हमारे कमिश्नर साहब हमारे डीसीपी जॉन पी जोन परमार साहब और उनकी तमाम टीम यहाँ पे उपस्थित रही और ख़ास करके हमारे गुजरात राज्य के हमारे जापाज गृह मंत्री हर्ष भाई संघवी ने जो पुलिस खाते के साथ मिलके जो काम किया है उसको हम सलाम करते हैं और इस तरह से हमारा सूरत शहर का माहौल कोमी एकता का माहौल बना रहे और यही मेरे आपसे सबसे प्रार्थना है कल हमारा घर गणेश विसर्जन का जो त्यौहार है उसमें भी हम यही कोमी एकता का मैसेज लेके जाएंगे मेरा आपसे इतना ही कहना है बस आठ तारीख जो बनाओ बने लो तो दंडा रात टाइम में ने आज नो तो मैं मॉल जो जो आपको फेरपार आवेजो जो चरमा फेरवाजे आठ तारीख ने नमक पत्थर बाजी से नो

और नौ डॉक्टर सूरत टीम का मैं प्रेसिडेंट हूँ आज सूरत शहर में नहीं पर समग्र विश्व में हमारे मोहम्मद बेगम पर का लिया और जल के मौके पर सूरत शहर में बहुत ही अच्छा प्रोग्राम हुआ है करीबन नाइन्टी नाइन परसेंट कुछ खत्म हो चुका है और सूरत शहर की जनता और सबसे पहले तो सूरत शहर की जो पुलिस डिपार्टमेंट है कमिश्नर साहब आन पेरो और उनकी टीम ने बहुत ही अच्छा काम किया और पूरे सूरत में हर जगह शांति के माहौल में ये जुलूस निकला और सूरत शहर सैयदपुरा पूरे डिपार्टमेंट द्वारा आज सैयदपुरा में एक भूमि एकता का प्रोग्राम भी रखा गया था उसमें सभी धर्म के गुरु यहाँ पे आए हुए थे सभी समाज के अग्रणी भी आए थे और हमारे सूरत शहर के कमिश्नर और हमारे सूरत शहर के प्रथम नाजिक दक्षत भाई माहौल भी यहाँ पे थे स्वामी तो अमिषक आनंद जी महाराज भी थे और सभी समाज के आगे बन यहाँ पे मौजूद थे और उन्होंने सबने मिल के एक पूरे सूरत शहर ने पूरे विश्व में भाईचारे का संदेश दिया और इसी तरह और मीडिया के माध्यम से मैं कहना चाहता हूँ तो हर साल सूरत नहीं पूरे विश्व में वो भाईचारे के साथ जुलूस निकलता जा रहे जय हिंद जय भारत जी मेरा नाम मोहम्मद आमिर अंसारी है मैं रहने वाला वाराणसी का हूँ मैं सूरत में यह मेरा पहला वर्ष है जो कि मिलादुल नबी मनाया गया है तो हमारे सोच तो मिरताजा हैं मुस्लिम भाई हैं जो जो कि नो ड्रग कैंपिंग चलाते हैं और यहाँ जो प्रोग्राम हुआ है हमारे नबी का जो प्रोग्राम हुआ है बहुत अच्छा हुआ है और हमारे सूरत शहर के कमिश्नर साहब ने जो जो यहाँ पे शांति व्यवस्था मनाया ये वही जगह है जहाँ पे यहाँ पे जो घटना हुई थी ये वही जगह है और यहाँ पे ही कुछ कार्यक्रम किया गया बहुत शांतिपूर्वक कार्यक्रम हुआ है लेकिन कमिश्नर साहब से मेरी एक रिक्वेस्ट है कि जो भी निर्दोष हैं जो निर्दोष हैं उन्हें घूमने का कृपा करें और जो दोषी हैं उनको बिताकर कृपा करें ये मेरा ये मेरा मतलब आग्रह है उनका ये चीज़ है और दूसरी चीज़ की थी, ये पूरे विश्व में मनाया जाता है पूरे विश्व तो जो शांति मैंने यहाँ देखा है अपने वाराणसी में ऐसा मतलब नहीं होता है कि यहाँ पे जो हमारे कमिश्नर साहब आए यहाँ पे शौकत मिर्ज़ा हैं इन्होंने जो प्रोग्राम रखा तो कमिश्नर साहब का यहाँ आना एक शांति का पूरा जो है इसका वो बनाया गया बहुत शांतिपूर्वक हुआ न्यान के नवे निकल चुका है और थोड़ा सा बाकी है तो शांतिपूर्वक पूरा हो जाएगा हिंदू मुसलमान भाईचारा एकदम बना हुआ है जय भारत जय संगीत